तो दोस्तों ये खाना लेकर भाग जाता है और एक दुकानदार वाला उसको मारने लगता है। ये दोनों हंसने लग जाते हैं, कप्ती रोने लग जाता है और कुछ बनाने लग जाता है। दोस्तों बनाए तब तक सब्सक्राइब कर दो चैनल को। वो जलेबी बना देता है और बेचने लग जाता है।